इस दुनिया में कोई किसी का नहीं होता मित्र। यह लोग सिर्फ अपने मतलब के लिए रिश्ते निभाते हैं। जब तक तुम्हारे पास उनका फायदा है तब तक तुम अच्छे हो। जिस दिन फायदा खत्म उस दिन तुम्हारी पहचान खत्म। इसलिए किसी से उम्मीद लगाना छोड़ दो, क्योंकि उम्मीद ही इंसान को कमजोर बनाती है। बस अपने काम और अपने भगवान पर भरोसा रखो, क्योंकि वक्त आने पर परछाई भी साथ छोड़ देती है।